हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मेरा नाम है मोहित शर्मा और आप देख रहे हैं आर्ट गुरु मोहित शर्मा यूट्यूब चैनल। आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो इस साल की ये पहली पेंटिंग्स रहेगी, हमारी पहली वीडियो रहेगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो यहाँ पे बनाने वाले हैं हम दो चिड़िया और उनको बैठाएंगे एक डाली पर जो फूलों की डाली है, और देखते हैं किस तरह का कॉम्बिनेशन लगेगा दोनों का। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन ये निकल के आएगा आई थिंक। तो आप देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस पेंटिंग्स को हम बनाएंगे वाटर कलर की सहायता से। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे 8 नंबर का राउंड ब्रश यूज़ किया है, जिस तरह से आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने पेपर को अपना वेट कर लिया है वाटर की सहायता से। तो आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। अगर आप वेट टू वेट यहाँ पे काम करना चाहते हैं, वेट ऑन वेट यहाँ पे काम करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमने पेपर को गीला कर लिया है अपना, और उसके बाद हमने क्रिम्सन रेड यहाँ पे यूज़ किया है। तो फर्स्ट लेयर बहुत ही हल्की लगाएंगे ताकि ये जो मिक्स हो जाए हमारे पेपर पे फैल जाए कलर, तो वो काफ़ी अच्छा लुक देता है। एक जब आपके पेपर पे कलर अपने आप फैल जाता है पानी की मदद से, तो वो एक बहुत ही अच्छा लुक देता है। आपका जो पीछे का बैकग्राउंड टेक्सचर आता है वो काफ़ी सुंदर आ जाता है इससे। तो यहाँ पे हमने जो बैकग्राउंड हम बहुत ही ब्लर रखेंगे एक, क्योंकि हम हाईलाइट करेंगे अपनी चिड़ियों को, और यहाँ पे जो बैकग्राउंड है इसकी हम काफ़ी ब्लर रखने वाले हैं। तो यहाँ पे एक टहनी बना दी हमने जो जिसमें हमने ब्राउन कलर का शेड यहाँ पे लिया है, और इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन कलर का यूज़ किया है लीफ के लिए। तो वो काफ़ी बहुत ही हल्का आपको यूज़ करना है, बहुत ही कम यहाँ पे ग्रीन यूज़ करना है, तो ताकि वो ब्लर इफ़ेक्ट दे सके आपके जो पेंटिंग्स बना रहे हैं आप। तो यहाँ पे हमने कॉन्सेप्ट लिया है दो चिड़ियों का। तो यहाँ पे चिड़िया हमारी मेन है, तो यहाँ पे हम चिड़ियों को एक हाईलाइट करेंगे चिड़ियों को, और पीछे की जो बैकग्राउंड है उसको हम थोड़ा सा ब्लर रखेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने चिड़ियों को यहाँ पे स्टार्ट कर लिया है, और यहाँ पे चिड़ियों में सबसे पहले हमने ब्राउन कलर का यूज़ किया है। तो फर्स्ट स्टेप इनका कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे ब्लैक कलर का हेड बनाया हमने, और इसके जो चोंच है और इसके पैर हैं वो हम बनाएंगे येलो कलर के। तो चिड़ियों में भी हम वेट टू वेट यहाँ पे जो भी हाईलाइट और उसको डार्क करना है वो हाथों हाथ देते हुए चलते हैं, क्योंकि जब हम वेट टू वेट काम करते हैं तो काफ़ी कलर मिक्स हो जाता है, तो वो अच्छा इफेक्ट देता है। आपकी जहाँ लाइट आनी है यहाँ पे, जहाँ पे डार्क आना है वहाँ पे आप डार्क कलर यूज़ कर सकते हैं शुरू में फर्स्ट लेयर में, और सेकंड लेयर में जब यहाँ पे ड्राई हो जाती है तब यहाँ पे सेकंड लेयर का यूज़ करेंगे हम। तो फिलहाल हमने फर्स्ट लेयर पे काम किया हुआ है। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं इसको। बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन यहाँ पे पेंटिंग्स का आएगा। वाटर कलर जो होता है वो लाइट टू डार्क हमको दिखाना पड़ता है, कि पहले आपको लाइट कलर यूज़ करने हैं, फिर उसके धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आपको डार्क कलर की ओर आगे चलना है पेंटिंग्स में। आप पहले ही अगर डार्क कलर यूज़ कर देंगे तो आप लाइट यहाँ पे इतनी अच्छी तरह से नहीं दिखा पाएंगे वाटर कलर में। तो इस तरह से आप एक ब्यूटीफुल पेंटिंग्स की कॉम्बिनेशन बना सकते हैं अपनी पेंटिंग्स का। तो देखिए हम यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं लगभग, और यहाँ पे जो भी हाईलाइटेड हैं एरिया हैं जहाँ पे भी हमको डेप्थ या पार्ट देना है, जहाँ पे भी डार्क यूज़ करना है वहाँ हम थोड़ा डार्क कलर यूज़ कर ले रहे हैं, जो इसका सेकंड स्टेप है हमारा। और इसी तरीके से आप भी अपनी पेंटिंग्स बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी पेंटिंग कंप्लीट हो चुकी है, देख सकते हैं आप किस तरीके का लुक आ रहा है देखने में। और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। नीचे कमेंट ज़रूर कर देना कि आपको आने वाले इस साल में किस तरह की वीडियो देखनी है और क्या कुछ आपको पसंद है। अगर आप इस तरह की वीडियो और देखना चाहते हैं, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।